तुम भी खांसी करो। तेरी खांसी बड़ी भारी है। अच्छा खोले ऐसे, इधर देखो इधर। दादी ने मिर्ची डाल दी दाल में, दादी को पता ही नहीं लग गया, दादी को पता ही नहीं लगता। भोले को भी खांसी आ जाती है, भोले को खांसी आ जाती है, मम्मी को भी आ जाती है, पापा को भी आ जाती है, सबको खांसी आ जाती है ना। दाल तो बनानी नहीं आती मम्मा दादी माँ को, दाल बनानी नहीं आती, नहीं बनानी आती।